إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. تمام تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں اور بے شمار درود و سلام نازل ہوں اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ پر اور آپ کے آل و اصحاب پر اور آپ کے متبعین پر. گزشتہ جمعہ میں نے جو گزارشات آپ کے سامنے رکھی تھی کہ گھروں کو برباد ہونے سے کیسے بچایا جا سکتا ہے، انہی گزارشات میں سے چند باتیں آج بھی عرض کرنی ہیں. میں نے عرض کیا تھا کہ گھروں میں اصلاح اور گھروں کو بربادی سے بچانے کے لیے ضروری ہے کہ جب ہم لڑکے یا لڑکی کا رشتہ کریں تو اسی وقت صحیح انتخاب کریں، اور انتخاب کرتے ہوئے دینداری کو، علم کو، تہذیب و اخلاق کو اپنے سامنے رکھیں. مال و دولت تو بعد کی چیز ہے اور حسن و خوبصورتی بھی بعد کی چیز ہے، پہلی چیز ہے دینداری، علم اور حسن اخلاق. اسی کے ساتھ میں نے عرض کیا تھا کہ ہم میں سے ہر شخص کو اپنے غصے پر کنٹرول کرنا چاہیے، غصے پر کنٹرول کریں گے تو ہم بہت سے نقصانات سے، بربادیوں سے، ہلاکتوں سے بچ سکتے ہیں. ہم اپنے گھر کو بھی اچھے سے اچھے انداز میں چلا سکتے ہیں، لیکن اگر غصے پر قابو نہیں پائیں گے تو اس کے بے شمار نقصانات ہیں. اسی طرح گھروں میں جب کبھی شوہر اور بیوی کے درمیان لڑائی جھگڑے کی نوبت ہو، ہر گھر میں یہ صورتحال پیدا ہوتی ہے، تو اس وقت اس بات کا خیال ضرور رکھنا ہے کہ ایک دوسرے کی عزت اور ایک دوسرے کی ناموس کا خیال رکھنا، ایک دوسرے کے والدین کو گالیاں نہیں دینی، اور دونوں فریق کو ایک دوسرے کو حقارت اور اس کو ذلیل نہیں کرنا، حقیر نہیں سمجھنا، ان ساری چیزوں کا لحاظ رکھنا چاہیے. لڑائی جھگڑے ہوتے ہیں چھوٹے موٹے، پھر وہ ختم ہو جاتے ہیں، کبھی کبھی تو گھنٹہ دو گھنٹہ میں ختم ہو جاتے ہیں، صبح ہوا شام کو ختم ہو گیا، شام کو ہوا تو صبح کو ختم ہو گیا. تو یہی کیفیت عام طور پر ہوتی ہے، تو ان سب چیزوں کا لحاظ ہم میں سے ہر ایک کو رکھنا چاہیے. اور ایک بہت اہم بات میں نے عرض کی تھی کہ ہم میں سے ہر شخص کے اندر معافی کا جذبہ ہونا چاہیے،
कि हम एक दूसरे की ख़ताओं पर उन्हें माफ़ किया करें। बाज़ ख़ताएँ तो ऐसी होती हैं कि जो नाकाबिले बर्दाश्त होती हैं, लेकिन जो मामूली मामूली ख़ताएँ होती हैं उन्हें नज़रअंदाज करना चाहिए और माफ़ करना चाहिए। हम में से हर आदमी ख़ुद अपने लिए इस बात की ख्वाहिश रखता है कि दूसरा हमें माफ़ कर दे अगर हमसे कोई ख़ता हुई है, क्योंकि हम में से हर एक शख्स से ख़ता का इम्कान है। ख़ता मुझसे भी हो सकती है, आपसे भी हो सकती है। तो माफ़ी का जज्बा होना चाहिए और ये एक मोमिन की बड़ी सिफत है। वलकाज़िमीन अलग़ैज़ वलआफ़ीन अन्निनास, अल्लाह ताला ने मोमिनीन की सिफत बयान की है। और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उस्वा हसना को हम देखें तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़े बड़े दुश्मनों को माफ़ किया है, बड़े बड़े ख़ताकारों को माफ़ किया है। घर में मियाँ बीवी का जो रिश्ता है वो रिश्ता अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बनाया है और उस रिश्ते को लिबास से ताबीर किया है। तो वहाँ दुश्मनी, अदावत और एक दूसरे की जान के लिए ख़तरा नहीं बनना चाहिए, बल्कि नरमी, मोहब्बत, उनसियत, उल्फत के जज्बात होने चाहिए। इसी के साथ हम में से हर शख्स को अपने घर में अपने बच्चों की तरबियत पर ख़ास तवज्जो देनी चाहिए, लड़कों की तरबियत पर भी और लड़कियों की तरबियत पर भी। बच्चियों की तरबियत हमें इस अंदाज में करनी चाहिए कि उन्हें दूसरे घर में जाना है, दूसरे ख़ानदान में ज़िंदगी गुजारनी है। बेटियां माँ बाप के घर कितने दिन रहती हैं? 18, 20 साल, 22 साल, 25 साल। ज़िंदगी का जो बड़ा हिस्सा है वो उसे दूसरे घर में गुजारना है। तो हम में से हर शख्स को अपनी बच्ची की अच्छी तरबियत करनी चाहिए। तरबियत किस अंदाज में कि हम उसे दीन सिखाएं, हम उसे इल्म के जेवर से आरास्ता करें, हम उसे तहजीब सिखाएं, बड़ों का अदब सिखाएं, छोटों पर शफ़क़त सिखाएं, हम उसे घर के ज़रूरी कामकाज की तालीम दें। घर में जो काम होते हैं एक ख़ातून के ज़िम्मे, वो सारे काम हमें अपने घर में अपनी बच्चियों को उसकी शादी से पहले सिखाने चाहिए, बताने चाहिए, ताकि दूसरे घर में जाकर वो उस घर को संभाल सके और वहाँ उसके लिए कोई दुश्वारी, कोई दिक्कत, कोई परेशानी ना हो। इसी तरह हमें अपनी बच्चियों को और अपने बच्चों को भी क़ुरान करीम की बाज़ सूरतों का तर्जुमा और उनकी तफसीर पढ़ानी चाहिए। पूरा क़ुरान करीम भी अगर आप तर्जुमे के साथ बच्चियों को न पढ़ा सकें, बच्चों को न पढ़ा सकें, तो कम से कम बाज़ ऐसी सूरतें कि जिनमें हुकूक़ का ज़िक्र है, जिनमें शौहर और बीवी के मसाइल बयान किए गए हैं, उन सूरतों को पढ़ाना चाहिए। मसलन सूरह बकरा तर्जुमे के साथ बच्चों को पढ़ाएं घर में, मुकम्मल सूरह बकरा, उसमें बहुत सारे मसाइल हैं। सूरह निसा हम बच्चियों को और बच्चों को पढ़ाएं, उसमें बहुत सारे मसाइल हैं। इसी तरह सूरह नूर है 18वें पारे में, उसको हम पढ़ाएं बच्चों और बच्चियों को, उसमें पर्दे के अहकाम बयान किए गए हैं। सूरह अहज़ाब की तालीम दें, उसे पढ़ाएं, उसमें भी बहुत सारे अहकाम शौहर और बीवी के ताल्लुक से बयान किए गए हैं। और इसी तरह सूरह हुजरात, सूरह हुजरात की तालीम भी हम अपने घर में अपने बच्चों को दें। तो ये चंद सूरतों के नाम मैंने ज़िक्र किए हैं कि जिन्हें ज़रूर बिज़रूर हमें अपने बच्चों को पढ़ाना चाहिए और उनका तर्जुमा और तफसीर सिखानी चाहिए, ताकि हमारे बच्चे, लड़के हों या लड़की, वो ज़हनी तौर पर तैयार हों और उनका जहन दीनी जहन बने। लड़कों की तरबियत भी ज़रूरी है इस नाहिये से कि उन्हें भी एक बाहर से आने वाली ख़ातून से साबका पढ़ना है और उसके साथ ज़िंदगी गुजारनी है। तो लड़कों को भी हम इस अंदाज़ में तरबियत दें
कि वो भी छोटे बड़ों की तमीज़ और छोटे बड़ों की लिहाज अपने जहन में रखें और अपने घर में एक अच्छे मुसलमान बनकर, एक अच्छी औलाद बनकर ज़िंदगी गुजारें, एक अच्छा शौहर बनकर ज़िंदगी गुजारें। तो ये बहुत ज़रूरी है कि हम अपने घर में अपने बच्चों की तालीम और तरबियत पर तवज्जो दें। इसी तरह हमें अपने बच्चों को ये भी सिखाना है, ख़ास तौर पर लड़कियों को, कि जब वो शादी होकर जाएंगी तो शौहर के हुकूक़ उन्हें मालूम होने चाहिए, इसी तरह शौहर के वालिदैन के हुकूक़ भी उन्हें मालूम होने चाहिए। कोई भी खातून जो अपने लड़के की शादी करके बहू लेकर आती है, उस खातून को चाहिए कि वो उस आने वाली बहू को अपनी बेटी की तरह समझे और बहू को अपनी सास के ताल्लुक से उसे माँ का दर्जा देना चाहिए। आज हम अपने माशरे में जब गौर व फिक्र करते हैं और जो हालात हमारे घरों में हैं, वहाँ सूरत हाल कुछ बिल्कुल मुख्तलिफ है। खातून खाना यानी घर में हमारी बीवी या हमारी बहन अपने घर में अपनी लड़की के बारे में तो ये ख्वाहिश रखती है कि उसे उसके ससुराल में तमाम तर सहूलतें हासिल हो जाए और उसको ससुराल में ये भी मिले, ये भी मिले, ये भी मिले। बहुत सारी ख्वाहिशात होती हैं और वो फिक्रमंद होती है कि मेरी बेटी को ये फला चीज़ मिलती है कि नहीं मिलती। लेकिन ये जज्बा जो बेटी के लिए है वो बहू के लिए नहीं होता। बहू पे नज़र होती है और बहुत सख्त नज़र होती है, कभी कभी तानो तशनी की सूरत भी होती है। मान लीजिए कभी उससे कोई काम बिगड़ गया, बहू से घर में लड़के की बीवी से खाने में नमक तेज़ हो गया, मिर्चें तेज़ हो गई या खाना अच्छा नहीं बना सकी किसी वक्त, तो फिर उसकी खैर नहीं है। उसे इतनी बातें सुननी पड़ती हैं कि उसके माँ बाप तक को सुना दी जाती है कि तुझे सिखा के क्या भेजा है, क्या सीख कर आई है, बिल्कुल हमारी तो किस्मत ख़राब हो गई, कैसी लड़की हम ले आए। 10 तरह की बातें हमारी ख्वातीन करती हैं। मेरे भाइयों, ये घरों को बर्बादी की तरफ ले जाने का रास्ता है, इससे बचना चाहिए। खाना पकाना या उसमें किसी कमी का रह जाना, ये किसी के साथ भी हो सकता है, किसी के साथ भी हो सकता है। तो इस तरह की चीज़ों को दरगुजर करना चाहिए, बल्कि मोहब्बत और प्यार से उनसियत के साथ उसको समझाना चाहिए कि फ़लाँ चीज़ ऐसे बनाओ, फ़लाँ चीज़ ऐसे बनाओ, फ़लाँ काम इस तरह करो, मोहब्बत के साथ, प्यार के साथ, उल्फत के साथ, तो सारी चीज़ें दुरुस्त हो जाएंगी। लेकिन जब कोई भी शख्स हो, आप हो, मैं हो, कोई भी हो, मर्द हो या औरत, कोई भी आदमी अपने माँ बाप के बारे में सुनना पसंद नहीं करता कि उसके माँ बाप को बुरा भला कहा जाए, उसके माँ बाप को गालियाँ दी जाएँ या उसके माँ बाप के बारे में गलत अंदाज में तबसरे किए जाए, इसे कोई आदमी बर्दाश्त नहीं करता। इससे इज्तनाब करना चाहिए, बचना चाहिए। लड़की बहू के माँ बाप काबिल एहतराम है, इसी तरह लड़के के माँ बाप भी काबिल एहतराम है। तो ये जब तवाज़ुन हम बनाकर चलेंगे अपने घरों में और इस तरह से हम अपने घरों में ज़िंदगी गुजारने की कोशिश करेंगे तो यकीनन ये घर बेहतरीन घर बनेगा और ये घर अमन सुकून का गहवारा बन जाएगा। तो कभी भी इस तरह का माहौल हमें अपने घर में पैदा नहीं होने देना चाहिए। कभी कभी ऐसा होता है कि लड़का दुकान पर है या कहीं दफ्तर में मुलाजिम है, सुबह निकला है, शाम को घर आया है, रात को घर में दाखिल हुआ और आते ही माँ ने उसकी बीवी के खिलाफ शिकायतें करने शुरू कर दी। एक आदमी थका हारा अपने कारोबार से, अपनी दुकान से, मुलाजमत से घर आया है। घर अमन सुकून की जगह होती है, उसे घर में दाखिल होने के बाद
सुकून मिलना चाहिए, उसे सुकून नहीं मिल रहा। सुबह से लेकर शाम तक मेहनत की है, थकान है, अब माँ ने रुदात शुरू कर दी। या कभी कभी इसके उल्टा होता है कि उसकी बीवी ने उसकी माँ के बारे में बताना शुरू कर दिया कि आज अम्मी ने ये किया, मेरे साथ ये हुआ, मेरे साथ वो हुआ, घर में गुस्से शुरू हो जाते हैं। मेरे भाइयों, हमें अपने घरों में इस अंदाज का माहौल पैदा करना चाहिए और ये चीज़ें सिखानी चाहिए कि ये ऐसा ना करें। घर में जो सुबह से शाम तक मामलात हुए हैं उन्हें अपने आप निपटा लें। जो घर में आ रहा है, बेटा है या शौहर है, उसके सामने ये परेशानियाँ, ये दिक्कतें न रखें। उसे दिन भर की परेशानियाँ हैं कारोबार की, और रात को आके घर में घर की परेशानियाँ उसके सामने आती हैं तो उसको टेंशन पैदा होती है और उसके लिए बड़ी परेशानी का सबब बन जाती है ये सूरत हाल। तो हमें खुद अपने घर वालों पर, अपने बच्चों पर और बीवी को शौहर पर रहम करना चाहिए, उसके साथ उनसियत और मोहब्बत का मामला करना चाहिए। इसी के साथ मेरे भाइयों, एक और बड़ी ख़तरनाक बात है जिसके ज़रिए आज बहुत सारे घरों में फसाद है, बहुत सारे घर बिगड़ रहे हैं, वो है लड़की अपनी ससुराल में छोटी मोटी कोई बात सास से हो गई या शौहर से हो गई, फौरन अपनी माँ को फ़ोन करके बताएगी या अपने बाप को फ़ोन करके कि मेरे साथ ये हो रहा, और फिर उधर से बड़ा सख्त रिएक्शन आता है, उसके माँ बाप उस झगड़े में दाखिल हो जाते हैं। मेरे भाइयों, ये बड़ी ख़तरनाक सूरत हाल है, और ये सूरत अगर होती है तो फिर उस घर का बचना और बर्बादी से महफूज रहना बड़ा मुश्किल होता है। इसलिए हमेशा हम में से हर एक आदमी को इस बात का लिहाज रखना ज़रूरी है कि बेटी के ससुराल में उसके जो घरेलू मामलात हैं उसमें हमें दखलअंदाजी नहीं करनी चाहिए, ना बाप को ना माँ को। ये अलग बात है कि कोई इस तरह का मामला हो जाए कि साहब कि बहुत जुल्म ज़्यादती हो रही है, तो उसको भी आसान तरीके से हमें निभाना चाहिए और उसका हल निकालना चाहिए। झगड़े की सूरत में और इस अंदाज में कभी कभी लोग इस तरह के रिएक्शन करते हैं कि साहब फौरन पुलिस को खबर कर दी, इधर खबर कर दी, उधर खबर कर दी, और मामला सुधरने के बजाय और बिगड़ जाता है। इन सब चीज़ों से बचना चाहिए अगर हमें अपने घरों में सुकून चाहिए, अपने घरों को बर्बादी से बचाना है, तो हमें इस रविश को और इस रवैये को छोड़ना पड़ेगा, और हम में से हर शख्स को अपनी इस्लाह की ज़रूरत है। इसी तरह मेरे भाइयों, हमें अपनी बच्चियों को ये तरबियत देनी चाहिए उसकी शादी से पहले कि शौहर के घर में जिस हाल में भी रहो अल्लाह का शुक्र अदा करती रहो। इंसान के हालात ऊपर भी जाते हैं, नीचे भी जाते हैं, ज़िंदगी में उतार चढ़ाव होता है, कभी माल की फरावानी होती है और कभी माल की तंगी होती है। तो फरावानी में फजूल खर्ची से बचो और तंगी में शुक्रगुजारी इख्तियार करके अपने शौहर का साथ दो। शौहर से ऐसे मुतालबात न करो कि जिन्हें पूरा करना उसके लिए मुमकिन ना हो, वो परेशान हो जाए उन मुतालबात को पूरा करने के लिए, और या फिर वो मकरूद हो जाए। हमें अपनी बच्चियों को ये सिखा कर भेजना चाहिए कि गैर ज़रूरी मुतालबात शौहर से नहीं करने, शौहर पर बोझ नहीं बनना है, और अगर हालात तंग हैं, कारोबार कम है, पैसा नहीं आ रहा है, तंगी है, फराखी नहीं है, तो उसमें भी तुम्हें अपने शौहर का हौसला बुलंद करना है, उसके साथ खड़ा रहना है, और जिस हाल में भी रखे अल्लाह का शुक्र अदा करके रहना है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो हम इंसानों की फितरत बनाई है उसमें बहुत सारी चीज़ें हैं,
ये जिसका मैं जिक्र कर रहा हूँ ये भी फितरत इंसानी में है कि आदमी बड़े मुतालबात करता है, बड़ी ख्वाहिशें उसकी होती हैं। शरीयत इस्लामिया ने हमें ख्वाहिशात पर कंट्रोल करने की तालीम दी कि हम अपनी ख्वाहिशों को भी दबाएं और उन पर कंट्रोल करें। और ख्वाहिशात और मुतालबात ये मर्दों के अंदर भी होते हैं, औरतों के अंदर भी होते हैं। कुरान मजीद आप पढ़ेंगे सूरह अहज़ाब में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर का जिक्र किया गया, घरेलू ज़िंदगी का जिक्र किया गया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाज मुतहरात को नसीहतें की गई हैं। एक मौके पर बड़े मुतालबात किए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियों ने, हम सब की माएँ हैं वो, अज़वाजुन नबी मुसलमानों की माएँ हैं, तो उम्महातुल मोमिनीन ने मुतालबे किए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बड़ी परेशानी लाहिक हो गई। अल्लाह रब्बुल आलमीन को बीवियों के मुतालबात करना और नबी को परेशान करना पसंद नहीं आया, बहुत फटकार लगाई, बहुत डांट लगाई। फरमाया या अय्युहन नबी कुल्ली अज़वाजिका इन कुन्तुन्ना तुरिदनल हयातद दुनिया वज़ीनतहा फ़तअलैना उमत्तिअकुन्ना व उसर्रिहकुन्ना सराहन जमीला व इन कुन्तुन्ना तुरिदनल्लाहा व रसूलहू वद्दारल आखिरा फ़इन्नल्लाहा अअद्दा लिल मुहसिनाति मिनकुन्ना अजरन अज़ीमा। या निसाअन नबी मन याति मिनकुन्ना बिफाहिशतिन मुबय्यिना युदाअफ लहल अज़ाबु ज़िफ़ैन وَكَانَ ذَلِكَ عَلَى اللَّهِ يَسِيرًا। 21वें पारे की आखिरी आयात हैं। इसी तरह 22वें पारे की इब्तदाई आयात में भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर का जिक्र है, अज़वाज मुतहरात को हिदायत दी जा रही हैं। बहुत सख्त आयतें हैं। कहा गया ए नबी आप अपनी बीवियों से कह दीजिए अगर इन्हें दुनिया चाहिए, दुनिया की जीनत चाहिए, ऐशो आराम चाहिए तो फता अलैना उमत्तिअकुन्ना व उसर्रिहकुन्ना सराहन जमीला। आप उनसे कहिए कि आओ मैं तुम्हें कुछ दे देता हूं और जाओ मेरे घर से, इन्हें फारिग कर दीजिए कुछ दे दिलाकर। इतनी सख्त बात अल्लाह ताला ने बयान फरमाई और उसी के साथ फरमाया وَإِن كُنْتُنَّ تُرِدْنَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَالدَّارَ الْآخِرَةَ اور اگر ان میں سے جو اللہ رب العالمین کو چاہتی ہیں، اللہ کے رسول کو چاہتی ہیں اور آخرت مطلوب ہے، آخرت کی زندگی بہترین زندگی چاہتی ہیں، تو ان میں سے جو بھی نیک کام کریں گی اللہ نے ان کے لیے بڑا اجر تیار کر کے رکھا ہوا ہے۔ جو تیسری آیت ہے اس میں بہت سخت بات بیان کی گئی ہے، या निसा अन नबी डायरेक्ट खिताब है अज़वाज मुतहरात को, ए नबी की बीवियो या निसा अन नबी, ए नबी की बीवियो अगर तुमने फोहश काम किया, बेहयाई इख्तियार की, अगर तुमने बेहयाई की ज़िंदगी गुजारी तो समझ लो कि तुम्हारे लिए दुगना अज़ाब है, तुम्हारे लिए दुगना अज़ाब है। वकान ذلك على الله يسيرا, अल्लाह के लिए ये काम बहुत आसान है, बहुत आसान है। किन्हें कहा जा रहा है? हमारी माओं को, उम्महातुल मोमिनीन को, अज़वाज मुतहरात को रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमईन, उनको कहा जा रहा है। मेरे भाइयों तो हमारी क्या हैसियत है? बेहयाई क्या है? बेपर्दगी बेहयाई का दूसरा नाम है। तंग लिबास पहनना ये बेहयाई है, जिस्म की नुमाइश करना ये बेहयाई है, बेपर्दा घूमना ये बेहयाई है, गैर महरमों के साथ इख्तलात करना, उनके साथ मिलना जुलना ये बेहयाई है। आजकल तो ये माहौल है ना कि दोस्त अहबाब जमा हैं, हम वहाँ अपनी बीवी को ले जाते हैं और दोस्तों को तारुफ कराते हैं मेरी बीवी है, और बीवी साहिबा सारे दोस्तों से हाथ मिलाती है। ये मुसलमानों में हो रहा है, ये क्या है?
बेहयाई है। अज़वाज मुतहरात को कहा जा रहा है कि अगर तुम बेहयाई की मुर्तकिब हुई तो तुम्हारे लिए दुगना आज़ाब है। हमारा क्या हल होगा? इसलिए मेरे भाइयों, बेहयाई से बचें, फवाहिश से बचें और अपने घरों में अच्छा माहौल पैदा करें, अच्छी तरबियत करें, अच्छे अंदाज में अपनी बच्चियों को हम संवारें और उन्हें सिखाएं, उन्हें तालीम दें। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़ी खुशखबरी दी है किन लोगों को, जो अपनी बच्चियों की अच्छी तरबियत करते हैं। फरमाया, मन आला जारिया तैन, जिसने दो बच्चियों की परवरिश की, उन्हें सिखाया, अदब सिखाया, दीन सिखाया, तहजीब सिखाई, अच्छे अंदाज में ज़िंदगी गुजारने का सलीका बताया, अना वहुआ कहा तैन, जन्नत में वो शख्स और मैं इस तरह करीब होंगे, दोनों उंगलियां जिस तरह एक दूसरे के करीब हैं, इस तरह अना बहुआ कहा तैन, इस तरह इशारा करके फरमाया था नबी अलैहिस्सलाम, इस तरह वो और मैं करीब होंगे। अल्लाह अकबर, कितना बड़ा मकाम है उस आदमी का जो अपनी बच्चियों की अच्छी तरबियत करता है, उन्हें दीन सिखाता है, मुहज्जब बनाता है, तहजीब याफ्ता बनाता है, बाअखलाक बनाता है, छोटे बड़ों की इज्जत और तकरीम करना सिखाता है। मेरे भाइयों, हम में से कितने लोग ऐसे हैं आज के दौर में कि खुद अपने आप से अपनी बच्चियों के घरों को ख़राब करते हैं? तो इसलिए हम अपने पर भी रहम करें, अपने बच्चों पर भी रहम करें और उन्हें अच्छी तरबियत दें, अच्छी सीख सिखाएं, अच्छी बातें उनको तालीम दें और ससुराल के हुकूक उनको बयान करें। कभी कभी ऐसे लोग भी आते हैं, बास ख़वातीन ये सवाल करती हैं, बड़ी हैरत होती है, तकलीफ़ होती है कि साहब, क्या मैं अपनी सास की खिदमत करने के मुकल्लफ हूँ? क्या मैं ससुर की खिदमत करने के मुकल्लफ हूँ? अगर कोई खातून ये सवाल अपने माँ बाप के बारे में करे तो कैसा लगेगा कि माँ बीमार है, क्या माँ को दवाई दे सकती हूँ, खिदमत कर सकती हूँ कि नहीं? शौहर के माँ बाप का भी हक है कि शौहर के माँ बाप की खिदमत की जाए, उन्हें माँ बाप समझा जाए और इसी तरह उनकी इज्जत और तकरीम की जाए। और उन सास और ससुर को भी चाहिए कि इसे अपनी बेटी का दर्जा दें और बेटी की तरह इससे सलूक करें, बेटी की तरह इससे मोहब्बत करें, बेटी की तरह इसे वंसियत रखें। घर सुकून का गहवारा बन जाएगा। लितस्कुनु इलैहा, जो कुरान करीम ने कहा है कि निकाह इसलिए, शौहर और बीवी का रिश्ता इसलिए कि लितस्कुनु इलैहा, ताकि तुम एक दूसरे से सुकून और इत्मीनान हासिल कर सको। तो मेरे भाइयों, घरेलू ज़िंदगी हमारी कैसी होनी चाहिए, इसके लिए हमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पढ़ना चाहिए, आपकी सीरत तैयबा को पढ़ना चाहिए, सहाबा के वाक़ियात को पढ़ना चाहिए और उनसे नसीहत हासिल करनी चाहिए। खाली सुन लेना, पढ़ लेना और अपने आप में सुधार पैदा न करना, अपनी इस्लाह न करना, ये और अपने साथ ज्यादती है। इसलिए हर अच्छी बात को कबूल कीजिए, हर सही बात को कबूल कर लीजिए और उसके मुताबिक ज़िंदगी गुजारने की कोशिश कीजिए। अल्लाह रब्बुल आलमीन मुझे भी और आपको भी अपने दीन की रोशनी में ज़िंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए और अल्लाह ताला से हम दुआ करें, अल्लाह हमारे घरों की इस्लाह फरमा दे, हमारी ख़वातीन की इस्लाह फरमा दे, हमारे नौजवानों की इस्लाह फरमा दे, हमारी बच्चियों की इस्लाह फरमा दे और हमारे घरों को एक बेहतरीन इस्लामी घर बना दे। أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه كان غفارا